चलिए दोस्तों, चलते हैं हम ट्रैक्टर की सवारी लेके। आज हम बनाएंगे, आज खाना पीना होगा हमारा आज दोस्तों के साथ। अब मैं रोटी बनाने जा रहा हूँ। ये देखिए, मेरा दोस्त लकड़ी लेके आता है और मैं लकड़ी लेके आटा पकाता हूँ और हम जा रहे हैं। ये खाना बनाया जा रहा है। अब हम मोमोज बना के तैयार कर दिए हैं। स्वादिष्ट मोमोज, स्वाद आया। देखो जीभ ललचा रही है और याद कराते हुए दोस्त,